बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज मैं आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ ज़बरदस्त सी रेमेडी। जैसा कि आपको मालूम है, मौसम चेंज होते ही नज़ला, ज़ुकाम, खांसी वगैरह स्टार्ट हो जाती है। तो आज जो मैं आपको घरेलू टोटका बताऊँगी इंतहाई आसान है और इससे झटपट इन तमाम चीज़ों से छुटकारा मिल जाएगा। मौसम तब्दील होते ही नज़ला, ज़ुकाम, खांसी और बलगम का आना ये आम सी बात है और अक्सर लोगों के बलगम इतना आता है कि तबीयत में उलझन पैदा होने लगती है और बलगम की वजह से आँखों की नज़र और दिमाग पे भी असर पड़ता है। तो आज मैं आपके साथ जो रेमेडी शेयर करने जा रही हूँ उसके इस्तेमाल से आपको इन तमाम तकलीफ़ों से निजात मिल जाएगी। ख़ास तौर पर बलगम, खांसी, नज़ला, ज़ुकाम, खराश, गले में और बलगम का फंस जाना जैसे अमराज से छुटकारा मिल जाएगा। तो चलिए हम रेमेडी को स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले एक पैन में 1 गिलास पानी डाल दिया है और फिर इसमें 1 टीस्पून कलौंजी डाल दें। कलौंजी बहुत सी बीमारियों का इलाज है और सुन्नत नबवी भी है। हमारे नबी कलौंजी का इस्तेमाल करते थे और कलौंजी एक शिफा है। कलौंजी की तासीर गर्म है। ये नज़ला, ज़ुकाम, खांसी, बलगम जैसे मर्ज़ के लिए नहायत मुफीद है। अब मैं आपको बताती हूँ कि इसको किस तरह से पकाना है। तो इसको 5 मिनट के लिए आप दरमियानी आंच पे पकाएंगे। जब 5 मिनट गुजर जाएंगे तो उसके बाद फिर आप इसको कवर करके हल्की आंच पे 5 मिनट के लिए पकाएंगे। 5 मिनट लो फ्लेम पे दम देने के बाद ये चाय रेडी हो चुकी है। मैंने फ्लेम ऑफ कर दिया है और इसका कलर भी चेंज हो चुका है। तो मैं यहाँ पे 1 कप में इसको छान रही हूँ। कलौंजी की चाय तैयार है। अब मैं आपको बताती हूँ कि इसको किस तरह से पीना है। तो आपको 1 महीने तक इसको निहार मुँह पीना है। इस ड्रिंक को बच्चों के अलावा बड़े, बूढ़े, औरतें और तमाम अफराद पी सकते हैं, लेकिन बच्चे ना पिएं। उम्मीद है आपके लिए रेमेडी फ़ायदेमंद होगी। अपना ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफ़िज़।